निसर्ग तूफान के कारण बारिश हुई और ये बारिश इतनी ज़ोर से हुई कि फर्नीचर बाज़ार में पानी भर गया और इस पानी भरने की वजह से कई दुकानों में पानी घुस गया। आइए हमारे कैमरा के नज़र से देखते हैं कि किन किन दुकानों में ये पानी घुसा है। फर्नीचर का शॉप है हमारा। क्या नाम है शॉप? गुलवान फर्नीचर। हाँ, क्या हुआ यहाँ पे? अब ये एक दिन में आज एक दिन में इतना बारिश आ गया है, पूरा पीछे से पूरा दुकान हार पार हो गया है, सब माल खराब हो गया है। अच्छा, ऐसा एक दिन में ऐसा बारिश होगा तो हमारा क्या नुकसान, कौन जवाबदार है? बच्चे लोग पानी, ऐसा हमारे बच्चे हैं, ये हमारे बच्चे लोग पानी में गीला हो जाए, बीमार जाए तो कौन जवाबदार है उनका? पिछले साल भी सेम कौन जवाबदार है? अगले साल में आपको बोला था इतना हो गया, तकलीफ हो गया, इतना करो, अभी फिर भी वही नाला भर गया। ऐसा करेंगे तो हम कहाँ जाएंगे? से हमारा कौन सुनने वाला है? देखते हैं, बड़े बड़े वादे किए गए थे हमको पिछली बार कि आपको ये तकलीफ नहीं आएगी, बट एक ही बार की बारिश, या ये समझ लीजिए 1 घंटे की बारिश में आप देख सकते हैं ये करप्शन जो है, ये आप आंखों देखा आपके सामने की कितनी बुरी हालत हो गई है हमारे दुकान की, हमारे माल की। जहाँ हम लोग कोरोना से तकलीफ में हैं, ऊपर से ये पानी की कौन जवाबदार है इसका? हमारा इन सब का जवाबदार कौन है? हमारी सहायता कौन करेगा? इस बारे में कंप्लेंट किया था आपने कुछ? इस बारे में हमारे से पिछली बार कंप्लेन हुई थी और सारे अधिकारी आए थे और उन्होंने हमसे वायदा किया था कि वो जो पीछे से नाला आ रहा है उनकी मरम्मत भी करेंगे और ये तकलीफ उनको दोबारा नहीं होगी। पर जैसे कि आप देख सकते हैं कि हम लोगों को तकलीफ वैसी ही है और आप देख सकते हैं एक ही दिन में है, तो हम ये पकड़ के चल सकते हैं कि आगे चल के हमको तकलीफ बढ़ने ही वाली है, कोई सहायता हमको सामने से मिलने वाली नहीं है। ये हमारे वार्ड का हालत है। पहले ही बारिश में हमारा ये हाल है, हमारे जो महानगर पालिका के कर्मचारी है वो सब बराबर से काम कर रहे हैं। बारिश में ये हाल हुआ था 4-5 दिन, और आज की पहली बार ही ये बारिश में ऐसा हुआ है और बारिश भी नहीं गिरा अभी तक। 40 कोटी और मराठी पाड़ा, ये 3 एरिया में पानी भर चुका है अभी तक।